अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जो खुशक खांसी किसी मेडिसन से भी ना ख़त्म हो रही हो, ये ज़्यादातर बच्चों को और बुज़ुर्गों को ये मसला आ रहा होता है, तो उसके लिए एक इंतहाई मुजरब नुस्खा है, वो आप नोट फरमा लें। जिसमें आपने लौंग 1 तोला, जलवत्री 2 तोला और दार चीनी 3 तोला और मुसब्बर 3 तोला, ये तमाम अद्वियात को ब्रीक पाउडर कर लें। पाउडर करके ज़ीरो साइज़ का कैप्सूल भरना है आपने। तो इंशाल्लाह ये आपने गर्म पानी में शहद को मिक्स करके उसके साथ आपने सुबह, दोपहर और रात को ये मेडिसिन इस्तेमाल करनी। इंशाल्लाह पहले दिन में ही आपको रिज़ल्ट सामने आएगा और खांसी जो खुश्क है वो इंशाल्लाह मुकम्मल तौर पे ख़त्म हो जाएगी। लेकिन इस मेडिसिन को मैक्सिमम आपने 7 दिन रेगुलर इस्तेमाल करना है।